भगवते वासुदेवाय, ओम नमः भगवते गुरुदेवाय, ओम नमो भगवते शिशु अनंताय। मन्नाथ श्री जगन्नाथ मद्गुरु श्री जगद्गुरु मदात्मा सर्वभूतात्मा तस्मै श्री गुरवे नमः। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते, गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते। सच्चिदानंद रूपाय विश्वदपत्यादि हेतवे, तापत्रय विनाशाय श्रीकृष्णाय वयं नमः। मूकं करोति वाचालं पंगुं लंघयते गिरिं, यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवम्। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेव। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेव। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेव। सर्ववतार सार कोटि मन्मथ मथित मरीष्टदेव भगवान क्षीरावसायी शिशुनंदंग अभयचरणारविंदे ए सेवक भक्तिपुत प्रणाम निवेदन करुचि। श्री जगन्नाथ स्वरूप समस्त सद्गुरु मानू विश्वप्रेमी बलियांग स्वरूप सेवक प्रणाम निवेदन करुचि। अनेक श्रोता मानू अनेक भगवत पिपासु मानू जो मैंने भागवरे भागवत कार्यक्रम को प्रतिदिन श्रवण करना से मानू सेवक प्रणाम निवेदन करें से मैंने भावे भागवत कार्यक्रम श्रवण करण भगवान निजे कहते बा मो नाम श्रवण कीर्तने श्रद्धा उपजे जार मने का मनरे श्रद्धा उपजीव तांकर भक्त नही तांकर कृपार प्राप्त नई कहीं शुणापी मन करें भगवान निजे कहते भागवत
ଆନନ୍ଦରେ କହୁଛନ୍ତି ଗୋଟିଏ ପଦରେ, ଶାନ୍ତି ଆନନ୍ଦ ଖୋଜୁ ଯାହା ସତ୍ୟ ପାଳନେ ମିଳେ ତାହା। ଶାନ୍ତି ଆନନ୍ଦ ଇଏ ସବୁ ଆମେ ଯାହା ଖୋଜୁଛେ ନା, ଇଏ ସବୁ ସତ୍ୟ ପାଳନ ଦ୍ୱାରା ହିଁ ମିଳେ। କାହିଁକି ପ୍ରିୟ ସଜ୍ଜନ ଆମେ କାହିଁକି ଏ କଥା ଆଲୋଚନା କରୁଛେ? ପୂର୍ବରୁ ଆମେ ସେଇ କଥା ପରା ପୂର୍ବ ଅଧ୍ୟାୟରେ ଆମେ ସେଇ କଥାକୁ ଆମେ ଶ୍ରବଣ କରୁଥିଲେ, ସେଇଠୁ ରହିଥିଲା। ସାଧୁ ଜଣେ ପ୍ରତିଦିନ ଭିକ୍ଷା କରିବାକୁ ଯାଆନ୍ତି, ସିଏ ତାଙ୍କର ସତ୍ୟକୁ ପାଳନ କରୁଛନ୍ତି। ଗୃହସ୍ଥା ଘରକୁ ଯାଇକି ଭିକ୍ଷା ଦେହି ବୋଲି କହୁଛନ୍ତି, ଏବଂ ଗୃହସ୍ଥର ଧର୍ମ ହେଉଛି ଭିକ୍ଷା ଦେବ, ଦାନ କରିବ। ଆମେ କେବଳ କହିଦେବା ଯେ ସିଏ କାହିଁକି ଏମିତି ଧୋତି ପିନ୍ଧିଲେ, ସିଏ କାହିଁକି ଏମିତି କଲେ। ଆମେ ଯେମିତି ସାଧୁଙ୍କୁ କହିବା, ଆମେ ମଧ୍ୟ ମନେ ରଖିବା ଦରକାର ଆମ ଗୃହସ୍ଥର କର୍ତ୍ତବ୍ୟ କ'ଣ ଭାଗବତ ଭିତରେ ଲେଖିଛନ୍ତି। ହଁ, ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମାଜରେ ଆମେ ଅନ୍ୟକୁ ସବୁବେଳେ ଦେଖୁଛେ, ଆମ ଆଖିଟା ସବୁବେଳେ ଅନ୍ୟକୁ ଦେଖୁଛି, କିନ୍ତୁ ତିନିଟା ଆଙ୍ଗୁଳି ଆମ ଆଡ଼କୁ ରହୁଛି। ଆମର କର୍ତ୍ତବ୍ୟ କ'ଣ ସମାଜ ପରେ ସେ କଥା ଆମେ ଭୁଲି ଯାଉଛୁ। ଆମେ କେବଳ ରୁମ୍ ଭିତରେ ବସିଯାଉଛୁ, ଟିଭିଟାକୁ ଲଗେଇ ଦେଉଛୁ, ଆମେ ଦେଶ ଭାସିଗଲା ବୋଲି କହିଦେଉଛୁ, କେମିତି ହବ? କିନ୍ତୁ ଯେଉଁମାନେ ଭାବରେ ଭାଗବତ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଶ୍ରବଣ କରୁଛନ୍ତି, ସେମାନେ ଭଲ ଭାବରେ ବୁଝିପାରୁଥିବେ ଯେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମାଜ ପାଇଁ ପରିବାରର ଭୂମିକା କ'ଣ ରହିଛି, ମାତା ପିତାଙ୍କର ଭୂମିକା କ'ଣ ରହିଛି। ମୋ ମା ମାନେ, ମୋ ବାପା ମାନେ, ମୋ ଗୁରୁ ଗୁରୁଜନ ମାନେ, ଏ ସେବକ ହେଉଛି ଆପଣଙ୍କର ଜଣେ ପୁତ୍ର ଭଳି, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଉପଦେଶ ଦେଲା ଭଳି ମୋର କୌଣସି ଜ୍ଞାନ ନାହିଁ, ସତ କଥା। କିନ୍ତୁ ମୋ ଯୁବପିଢ଼ି ମାନଙ୍କୁ ଜଣେ ବନ୍ଧୁ ଭାବରେ ଏ ସେବକ କିଛି କହିବ ନା? ଆଉ ଦେଖନ୍ତୁ ପ୍ରିୟ ଯୁବପିଢ଼ି ମାନେ, ସାଧୁ ଯାଇଛନ୍ତି ମା ପାଖରେ, ପହଞ୍ଚିଛନ୍ତି, ଭିକ୍ଷା ମାଗିଛନ୍ତି, ମାଟି ସାଧୁଙ୍କ ଉପରେ କ୍ରୋଧାନ୍ୱିତ ହୋଇ କ୍ରୋଧ ଜ୍ଞାନକୁ କ'ଣ କରେ, ବିତାଡ଼ିତ କରିଦିଏ, ଜ୍ଞାନକୁ ଦୂରେଇ ଦିଏ, ବିବେକକୁ ଅନ୍ଧକାର କରିଦିଏ, କିଛି ଜାଣିପାରେନି କ୍ରୋଧ। କ୍ରୋଧ ହେଉଛି ଏଭଳି, ଗୁରୁଦେବ ବିଶ୍ୱପ୍ରେମୀ ବଳିଆ ମୋ ଗୁରୁଦେବ ଗୋଟିଏ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ଗୋଟିଏ କଥା କୁହନ୍ତି ଯେ ଭଲ କଥା ଚିନ୍ତା କରିବା, ଅନ୍ୟ ପାଇଁ ଭଲ କଥା ଚିନ୍ତା କରିବା ହେଉଛି ବାସ୍ତବରେ ବଡ଼ ଧର୍ମ। ତୁମେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁନ କିଛି ନାହିଁ, ଯଦି ତୁମେ ଭଲ କଥା ଚିନ୍ତା କରୁଛ, ପରୋପକାର ପାଇଁ ଚିନ୍ତା କରୁଛ, ତାହେଲେ ସେ ବି ଗୋଟିଏ ପ୍ରାର୍ଥନା। ତେଣୁକରି ପ୍ରିୟ ସଜ୍ଜନ, ଆନନ୍ଦର ସହିତ ଭାବରେ ସହିତ ସାଧୁ ଯେତେବେଳେ ଭିକ୍ଷା ଦେଇ ମାଗିଛନ୍ତି, ତାଙ୍କୁ ଦୁଇଟା ଲଡ଼ୁ ଦେଇଛନ୍ତି, ଯେଉଁ ଲଡ଼ୁ ଭିତରେ ବିଷ ରହିଛି, ମା ଜଣଙ୍କ ଦେଖିଲେ ଯେ ଏ ବାଟରୁ କଣ୍ଟାଟି ହଟିଗଲେ ଗଲା, ଚାହିଁଥିଲେ ପଚାରି ପାରିଥାନ୍ତି ସାଧୁଙ୍କୁ, ନ ପଚାରିକି ଅନ୍ୟର ଅମଙ୍ଗଳ ଚିନ୍ତା କଲେ। ସାଧୁ ଜଣକ ସେଇ ଲଡ଼ୁକୁ ଧରିକି ପଳେଇ ଆସିଲେ, ସାଧୁ ଜାଣିନାହାନ୍ତି ସାଧୁ ତାର ମନୋଭାବ, ଯାହା ମନ ଭିତରେ ସାଧୁ ତାର ମନୋଭାବ ଅଛି, ସତ୍ୟର ମନୋଭାବ ଅଛି, ସିଏ ଅନ୍ୟର ଛଳନାକୁ, ଅନ୍ୟର କପଟତାକୁ ଏକୁ ବୁଝିପାରେନି। କିନ୍ତୁ ଏହାର ଅର୍ଥ ନୁହଁ ଆମେ ଛଳନା କପଟତା କରିଛେ ନା ତା ପାଖରୁ ବସିଗଲେ, କିନ୍ତୁ ଦେଖିବା ଲୋକ ଜଣେ ଦେଖୁଛନ୍ତି, ସିଏ କିଏ? ହେ ଆନନ୍ଦମୟ କୋଟି ଭୁବନ ପାଳକ, ଅଧମ କ୍ଷମ ମୁହି ଅବୋଧ ପାଳକ, ଜ୍ଞାନ ଦାତା ଭଗବାନ, ଦିଅ ମୋତେ ଶୁଭ ବୁଦ୍ଧି, ଦିଅ ଦିବ୍ୟ ଜ୍ଞାନ। ଦିବ୍ୟ ଜ୍ଞାନ ଦେବ କିଏ? ଦିବ୍ୟ ଜ୍ଞାନ ଏଇ ଶାସ୍ତ୍ର ଭଗବତ ବାଙ୍ଗମୟ ମୂର୍ତ୍ତି ଆମକୁ ଦେବ, ଆଉ କେହି ଦେଇପାରିବେନି, କାହାର ସାମର୍ଥ୍ୟ ନା ଦେବା ଭଳି ସେ ଶାସ୍ତ୍ର କିଏ ଦେବ? ଗୁରୁମାନେ ହିଁ ଦେବେ, ଗୁରୁଙ୍କର ଶରଣାଗତି ହେଲେ ଗୁରୁ ହିଁ ଆମକୁ ଦିବ୍ୟ ଜ୍ଞାନ ଦେବେ ଭାଗବତ କହୁଛନ୍ତି।
मनुष्य देह दिव्य ज्ञान देखी संतुष्ट भगवान गोविंद गोविंद चिंता करिबा टिके बसिकी रातिर सोइला बेले दिन सारा कर्म करिसारी चिंता करिबा वास्तवरे आमे जो कार्य कले दिव्य ज्ञानर कार्य करिचे तो हाँ जीवन भूल हम आ भूल कहा जीवन ना मो जीवन ना आप समस्त भूल हम कि आम आम कार्य गुड़क एमती करवा जमी अंर हृदय आम दुख न दबा अंर पर उपकार करवा पर अपकार करवानी कि प्रिय सज्ज एठी परर अपकार करिसंती आनंदमय को चिंता छाड़ी देइचंती परर अमंगल चिंता कले कौन करी परिबा आमे आमे किछि कहार करी परिबानी आमे केवल धनर रत्नर गर्व करिबा किंतु कार अमंगल चिंता करिवार सामर्थ्य आम भितरे आसिला कोठु साधु जणक नीरवरे किछि चिंता न करिकी भाव विहोल होकि से पड़े जनक घरे जन्मोत्सव पालन होता आनंद भात डालमा खीरी तरकारी डाली पापड़ सब आनंद खाइले खाई से आनंद आह बढ़िया है दीटा लड़ू धरले लड़ू भितर विष सतर अच्छी साधु कि जाणी ना विष अच्छी मो सामने किए बसी मो कथा किए शुणु किए कौन भावुची कौन मुझीपुर कि जाणी लोक जड़े जानुंट आमे जेमिति भावुवा आमे अन्य पाई जेमिति चिंता करुवा भगवान सेमिति देबे प्रिय सज्जन ए सेवक आपणकर जने पुत्र भली तो मु चिंता करिबि ना आपणक परिवार केमिति हसी उठिव सेई कथा चिंता आग करिबि ना ये गोटे परिवार आमे जो बसिके आमे आनंदर सुनुचे भावरे भागवत आज आनंदरे साधु चली आश्रम पहुंची गले लड़ू दुईटा को रखीदे ठणारे रखीदे जिते बड़े तो डेभलप होनी थिला ठणा रखीदे दिन पर दिन गड़गला दुई दिन हो गला से बाट दे कि दु जन युवक आसिले युवक दुई जन किसी चिंता करना कि भावि ना बहुत बाट अतिक्रांत करके आसी भोक शोष जोस लगुच तो क्या खाइबा खाद्य तो मागि पारे गोटे आश्रम देखिले आप देखिए कौन से एक जगह को आपड़ जातु आपन जो भोक लगुच ना आपड़ चेषा कर मंदिर टी खाई कौन से आश्रम टी खाई टी पा पीदे टी रेस्ट नहीं जी आपन जीवन किसी दुख पड़ा ना आपड़े मंदिर पाखु जी टिके आश्रम पाखु जी से मत शांति मिल शांति आनंदर जगह हूँ मठ मंदिर आश्रम ये हूँ शांतिपूर्ण जगह आई भाई मंदिर को गढ़ा को आमको पड़ो से मंदिर हूँ आम पर मंदिर ये पर मंदिर जो सुंदर हो सब मंदिर आपे आपे आम सुंदर करने को प्रचेषा कर दुआर मो पाखरे आश्रम पाखरे पहुँची जाए युव दुज कौन बहुत जोर शोष लगुच साधुवर टे पा देखे पीबु देखु उच्च मना सीना लभ ही अमृत नीच मना लभे दुख जे उच्च मना जहाँ पाखे मनर उच्च भावधारा अच्छी साधु मन उच्चारा भावधारा अच्छी ग्लास पा दे पीवापी से युवक दुईजन को युवक दुज पा पीले साधु पुणी उच्च मन ना सांगे सांगे लड़ू थी लड़ू आनी दीरा दे खाइबापी दुज को नि खाई पा पील कि किसी खाई तो पा आगे पीदे देहटा भल लगे साधु मन भितर उच्च चिंताधारा अच्छी उच्च चिंताधार सी कितु नीच मना किए से मा जनक ये युवक दुई जनक जिते बड़े लड़ू दीटा खाई ना से सोई पड़िले आनंद निद आसला सोई पड़िले घंटे दि घंटा तीन घंटा चार घंटा पांच घंटा चलीगला निंद भांगिलानी साधु जनक सन्देह कले से युवक दुजन को हल्ले से युवक दुज उठिले डाकिले पुणी पुणी उठिले साधु मनरे सन्देह आसला साधु कौन कले
जो माँ पाखरु लड़ू दीटा आने से गाँव जा पहुँची गले माँ पाखे पहुँची गले माँ टे शुणे टी आसिले आपण जो लड़ू देते मुझे लड़ूटा को जन को दे दुजण को आपन टे आस देखिए माँ को धरिक से आश्रम गले आश्रम गलापर देखे ये दिज खाई से माँ जनक जितेबले से मुंड दुईटी को हलईदे आखिर लोतकाश्रु वही पड़ा साधुवर गले कौन है तुम्हें कहीं कांदुच ना मु कांदुची जे ये जो युवक दिज हूँ मोर पुत्र साधु कौन तमें जो लड़ू दीटा देने थे लो, से लड़ू दीटा मुझे युवक को दे बहुत जोर शोष लगुला पा मत मागिले पा सहित मुझे लड़ू दे पा तो पी लड़ू भितर विष मध्य खाई बोली से माँ जन कहीदे कि बहुत जोर कांदे से कांदुचे कांदे कौन हम से लेडी गुड़ कौणी की बही जा उच्च मना सिना लभ अमृत नीच मना लभे विष एटी नीच मना लभुं विष लभिले जे पांचे परर मंद मंद चिंतंती गोविंद आमे कहार कौन मंद चिंता करिबा माटी कांदिला कांदिले कौन हब सामान्य भूल पाई अन्यर अपकार चिंता करिवारु अन्यर अमंगल चिंता करिवु आज चाहि घटीगला माँ माने बापा माने मोर जुवपीढ़ी माने अमंगल कहार आम चिंता करवानी आम आवश्यक ना कह अमंगल चिंता करवा मत जड़े मो गुरुजन मत कही जो कार्य तोर कर से कार्य तू निजे कर किए कौन कला ताकू देखिले तोर समय नष्ट हम जीवन मध्य नष्ट से कथाटी मत बहुत सुंदर लगी चिंता कली ना ये कथाटी केवल मोरी पा नुह मोर प्रति युवपीढ़ी मान को जो मैंने प्रतिदिन कथा को मोर कथा को आनंद बसिक श्रवण कर दरकार मो बाबा माँ बापा मान भी दरकार ये हूँ जीवन जो जीवन रे आमे उपलब्धि करिवा दरकार कौन सत्य पथे धर्म पथे घेनी जाओ मोते पसाओ पराण मोर सब प्रेम श्रुते प्रभु परम शरण ए जीवन शिक्षण ये जीवन को आपणी चरण तले मु समर्पण करदेली मत सत्य पथरे नियो मत धर्म पथरे नियो मत यही भसा पराण आपण को भसेबार जी अच्छी प्रभु आपण जो भसेवा को चाहते तुम प्रेम मत भसे दियो मु चाहूनी मत से कूट कपट तारे मत बसे ये सब कथार न भाषिकी आनंद घाट रे ज्ञान वैराग्य भक्ति आज आनंद रे कहउछंती चतुसनक जे आम जीवन आज सफल होगा आम जीवन को आज आम उपलब्धि करें जानपाल जीवन मूल्य कौन से मितर आज भक्ति ज्ञान वैराग्य जाग्रत हो उठिला सेठी मध्य छोटिया कथा टे चतुसन कहले आपण भक्त हृदय जे भगवान को प्रार्थना करुंट जे भगवान कथा को श्रवण करदय बसवे माने आपण माने जो माने श्रवण करना आपण हृदय बसवे से आनंद से गाय उठिले श्रीकृष्ण गोविंद हरे मुरारे सकाळे प्रथमे जो नामटी धरुने से नामटी भागवतरु आसी भागवतर श्रेष्ठ नाम ये यही नाम को आम प्रतिदिन श्रवण जो माने करजुनी गीता पढ़ी पढ़ी मुक्ति भागवत शुणी शुणी मुक्ति पढ़वाटा के संभव हो पारे न हो पारे कि शुणवाटा अशी वर्ष ठारू नबे वर्ष पर्यंत एक वर्ष ठारू
पचास वर्ष पर्यंत समस्ते शुणीपारे युवठार वृद्ध पर्यटन समस्ते सब श्रवण करेंगे आपण से कथा शुणुंट भाव भागवत कथा तेणु प्रिय सज्जन आम पुणी आसंता काली ठीक यही समय कौन श्रवण करवा भाव भागवत केमिति श्रवण करवा भजमन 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 ভাবরে ভাবরে ভাগবতা